हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय किचन। आज हम बनाएंगे वड़ा पाव। इसकी रेसिपी और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वड़ा पाव बनाने के लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो हमने 6 आलू लिए हैं, उसको हमने उबाल लिया, उबाल के छील लिए हैं। 1 बाउल लिया हमने बेसन, हरी मिर्च लिए हमने 6 हरी मिर्च, उसको हमने बीच में से काट के सिरका और नमक हमने डाल के रखा है, अच्छा टेस्ट आ जाएगा। और अदरक लिया है हमने 1 इंच, वो हमने कद्दूकस कर लिया है। 4-5 हरी मिर्च हमने बारीक काट के रखी हुई हैं। 8-10 लीव्स लिए हमने करी पत्ते के। धनिया बारीक काट के हमने रखा हुआ है थोड़ा ज्यादा, और नींबू है, और 6 हमने वो लिए हैं पाव, और राई हमें चाहिए, और जीरा। आलू को हम अच्छे से मैश कर लेंगे, सारे आलू हम अच्छे से मैश कर लेंगे इसको। मिर्च वगैरह अच्छे से सारे आलू में मिक्स हो जाना चाहिए। और इसमें हरा धनिया डाल दें। हमारा मसाला वड़ा बनाने के लिए रेडी हो गया है। हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। गैस बंद कर देते हैं। इसको एक बाउल में निकाल लेंगे क्योंकि जल्दी ठंडा हो जाएगा। फिर हमें हाथ से बाउल बनाने हैं तो ठंडा होना जरूरी है, गर्म से बनेंगे नहीं। ये हमने बाउल में निकाल लिया। उसके बाद हम इसमें नींबू डालेंगे। नींबू निचोड़ के हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से चम्मच से। अभी बेसन हमने जो लिया था एक बाउल, बड़े बाउल में हमने डाल लिया। तो इसमें डालेंगे नमक, मिर्च, नमक हम डालेंगे स्वाद के अनुसार। लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, तो अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बेकिंग सोडा डालना हमने, आधा चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसको मिक्स करेंगे। इकट्ठा पानी डाल देंगे तो इसमें गांठें पड़ जाती हैं। हमारा बैटर बनके रेडी हो गया है। अब इसको हम थोड़ी देर रख देंगे, 4-5 मिनट। उसके अब हम जो आलू हैं उसके हम बॉल बनाएंगे छोटे छोटे। आलू के छोटे छोटे बॉल बना लेंगे। टेनिस की जितनी बॉल होती है उतने बड़े बड़े ऐसे हम बॉल बना के रख लेंगे सारे। ये हमारे सारे बॉल बन के रेडी हो गए हैं। और इसको बेसन में डिप करके फ्राई करेंगे। एक साइड पे हमने ऑयल गरम करके रखा हुआ है, अच्छे से गरम होना चाहिए, तेज। देखते हैं गरम हो गया कि नहीं। हो गया गरम। इसको डिप करेंगे अच्छे से बेसन में डिप करके। हम इसको ऑयल में डाल देंगे, ऐसे सारे डाल देंगे। हमारे एक साइड से बन के रेडी हो गए हैं।
हम पलट देते हैं सारे। दूसरी साइड से ब्राउन करेंगे, सारे हम इसे पलट देंगे। इस साइड से निकाल लेंगे। ये भी हो गया। सब्जी थोड़ा सा और करेंगे, ऐसे ही हम सारे निकाल लेंगे, रेडी हो जाएंगे। ये भी जो है हरी मिर्ची भी हम इसको फ्राई कर लेंगे बेसन में डिप करके। सारी मिर्ची हम डाल देंगे इसके साथ। बीच में से काट लेंगे ऐसे। एक साइड पे हमने चटनी पूरा अलग नहीं किया है, एक नीचे हम इसको चटनी लगाएंगे मूंगफली वाली, जो हमने रोस्ट करके उसमें जीरा वगैरह डाल के नमक मिर्च डाल के बनाई है। दूसरी साइड पे ग्रीन चटनी धनिए की ये लगाएंगे। और इसमें हम वड़ा रख देंगे, और जो हमने मिर्च भी हमने फ्राई की है वो भी हम रख के इसको ऊपर से रख के इसको हम दबा देंगे। ऐसे ही हम सारे वड़े रेडी कर लेंगे, पाव में लगाएंगे। ये हमारा वड़ा पाव बन के रेडी हो गया है। हम ये ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर रहे हैं, टमाटो सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। व्यूअर्स, अगर मेरी रेसिपी और वीडियो पसंद आए तो शेयर और लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।